अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मोहम्मद दानिश। आप सबको कोड डॉट मैथ में वेलकम करते हैं। आज हमारा 8वां लेक्चर है और मुझे उम्मीद है कि आपने मेरे प्रीवियस लेक्चर ज़रूर सुने होंगे। अगर आपने वो लेक्चर नहीं सुने तो प्लीज़ पहले उनको ज़रूर सुने, क्योंकि हम ये एक सीरीज़ के तहत चल रहे हैं। अगर आपने वो लेक्चर नहीं सुने होंगे तो आपको बेहतर तौर पर समझ नहीं आ सकेगी। तो मैं आपको एक मरतबा रिवीजन कर देता हूँ कि क्या क्या चीज़ें हमने पढ़ ली है और आज जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है वो हमने क्या पढ़ना है। कि हमने कीबोर्ड के लेआउट के बारे में सबसे पहले पढ़ा था, उसके बाद हमने होम रोज़ के बारे में पढ़ा था, अपर रोज़ के बारे में पढ़ लिया था, बॉटम रो के बारे में पढ़ लिया था, नंबर रो के बारे में भी पढ़ लिया था। इसके बाद हमने बैक स्पेस के बारे में पढ़ा था, इंटर के बारे में पढ़ा था। ये चीज़ हमने पढ़ ली थी। आज हम जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ देखने वाले हैं वो है शिफ्ट। हम ये देखेंगे कि ये दो बटन है शिफ्ट, इनका क्या काम है और इनको कहाँ हम इस्तेमाल करेंगे, और ये शिफ्ट के दो बटन क्यों हैं। तो मैं आपको बताता चलूँ कि शिफ्ट का मतलब होता है, जैसे आप किसी भी की पर आप देखेंगे कि दो दो चीज़ें जो हैं वो प्रिंट की हुई हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये 3 है और ऊपर हैश का साइन है, ये 4 है और ऊपर डॉलर का साइन है, ये 5 है और ऊपर % का साइन है। तो इस तरह जब एक ही की पर दो दो चीज़ें प्रिंट की हुई होंगी तो उस वक्त हम शिफ्ट का इस्तेमाल करते हैं। अब मैं आपको बताते चलूँ कि जब हम शिफ्ट दबाए बगैर लिखते हैं तो उस वक्त हमारी नीचे वाली की प्रेस होती है। इन्हें अगर देखना, इधर हुआ है 3 है और साथ ही हैश का साइन है। हम शिफ्ट प्रेस नहीं करेंगे और ऐसे इस बटन को प्रेस करेंगे ये, तो हमारा 3 प्रिंट होगा। हम 4 पर करेंगे तो हमारा डॉलर नहीं प्रिंट होगा बल्कि 4 प्रिंट होगा। इस तरह 5 पर करेंगे तो ये हमारा % नहीं होगा बल्कि 5 प्रिंट होगा। तो अब ऐसे बटन जिन पर दो दो चीज़ें बनी हुई है, हमें नीचे वाली चीज़ लिखनी होती है, नीचे वाली चीज़ें, तो हमें किसी भी शिफ्ट की ज़रूरत नहीं होती। हम जैसे ही वो बटन दबाते हैं, ये बटन दबाया स्लैश प्रिंट हो जाएगा, ये दबाया सेमीकोलन प्रिंट हो जाएगा। लेकिन जब हमने चीज़ें ऊपर वाली लिखनी होती हैं उस वक्त हम शिफ्ट का बटन इस्तेमाल करते हैं। ये क्या इस्तेमाल करते हैं? शिफ्ट का बटन इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम देखते हैं कि हमने इनको प्रेस कैसे करना है। तो सबसे पहले हमने कीबोर्ड पर हाथ कैसे रखना है, ASDF:LKJ। अब देखें, मैंने आपको ये भी कहा था कि शिफ्ट के दो बटन क्यों हैं। अब देखें कि हमने फ़र्ज़ करें इस वाले हाथ से चीज़ों को लिखना है। हम ये ब्रैकेट लिखना चाहते हैं, ये क्या लिखना चाहते हैं, ये ब्रैकेट, इसके ऊपर ब्रैकेट पड़ी हुई है ना, तो ऊपर वाली ब्रैकेट लिखना चाहते हैं। तो आप अगर फ़र्ज़ करें सिर्फ ये शिफ्ट होता तो हम कैसे लिखते, हमारे लिए बड़ा मुश्किल होता। तो इसलिए दो बटन बनाए गए हैं कि हाँ, शिफ्ट हम प्रेस करेंगे, इधर शिफ्ट प्रेस करेंगे और अब इससे ये की प्रेस करेंगे वापस। अब क्या हुआ, जैसे हमने शिफ्ट प्रेस करके रखा और ये बटन दबाया तो हमारे ऊपर ये ब्रैकेट वाला साइन प्रिंट होगा। अब इसी तरह फ़र्ज़ करें हमने ये एक्सक्लेमेटरी साइन प्रिंट करना है, तो हम क्या करेंगे, अब हम इससे प्रेस करेंगे और ये प्रेस करेंगे, तो इस तरह हमारा क्या होगा, एक्सक्लेमेटरी साइन प्रिंट होगा। जब इस तरह कोई भी बटन आप प्रेस करना चाहते हैं और उसके ऊपर वाला साइन प्रेस करना चाहते हैं, अब हम इधर शिफ्ट दबाते हैं और ये हमारा प्लस वाला साइन प्रिंट होगा। हम इधर शिफ्ट प्रिंट करते हैं तो हमारा डॉलर वाला साइन प्रिंट होगा। इस तरह इधर शिफ्ट प्रेस करके रखते हैं तो हमारे इधर परसेंटेज वाला साइन प्रिंट होगा। इस तरह जब आपने ये ऊपर वाले साइन लिखने होते हैं, ये ऊपर वाले साइन लिखने होते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम शिफ्ट यूज़ करते हैं। और अब हमें ये देखना है कि कौन सा शिफ्ट कब प्रेस करने है। अगर इस हाथ से हमने उस की को प्रेस करना है तो फिर इस छोटी उंगली से शिफ्ट को प्रेस करेंगे, इधर वाली से। अगर इस हाथ से हमने उस की को प्रेस करना है तो इस हाथ की ये छोटी उंगली इस्तेमाल करेंगे और इससे शिफ्ट को प्रेस करेंगे। तो आपको समझ आ गया होगा कि जब हमने इस हाथ से कोई चीज़ लिखनी है तो हम इस उंगली से इस शिफ्ट को प्रेस करेंगे, और जब हमने इस हाथ से लिखना होगा तो हम इस छोटी उंगली से इस शिफ्ट को प्रेस करेंगे। तो एक तो ये शिफ्ट का इस्तेमाल हो गया कि जब हमने जिन की पर दो दो साइन है, यानी 3 और 7 हैश, 4 और 7 डॉलर, 5 और 7 %, इस तरह जितनी भी की पड़ी हैं, इधर भी कीज़ पड़ी हैं, इधर भी कीज़ पड़ी हैं, तो ये इतनी कीज़ के हमने ऊपर वाली चीज़ लिखनी है, तो उस वक्त हम शिफ्ट का इस्तेमाल करेंगे और शिफ्ट को प्रेस करके हम वो चीज़ लिखेंगे तो हमारी ऊपर वाली चीज़ लिखी जाएंगी। एक तो शिफ्ट का ये इस्तेमाल होगा। दूसरा मैंने आपको ये बताया है कि हम कौन से हाथ से कौन सी की को, शिफ्ट की को प्रेस करेंगे। अगर इस हाथ से लिखना होगा, इस हाथ से, तो हम इस उंगली का इस्तेमाल करेंगे और इस शिफ्ट को प्रेस करेंगे। अगर हमने इस हाथ से लिखना हुआ
तो हम इस छोटी उंगली का इस्तेमाल करेंगे और इससे शिफ्ट को प्रेस करेंगे। तो ये तो शिफ्ट का पहला इस्तेमाल है। अब हम दूसरा इस्तेमाल देखते हैं कि शिफ्ट को हम दूसरी जगह कहाँ इस्तेमाल करते हैं। तो दूसरी जगह आप देखें कि जो हमारे ASDFGH जितने भी वर्ड्स पढ़े हैं, ये वर्ड्स पढ़े हैं, शिफ्ट को दबाए बगैर जब हम इनको लिखते हैं तो ये समालर लिखी जाती है। यानी ए को लिखेंगे तो ए समाल लिखा जाएगा, एस लिखेंगे तो एस को समाल लिखा जाएगा, डी लिखेंगे तो ये कंप्यूटर की स्क्रीन पर समाल डी लिखा जाएगा। अगर हमने इनको बड़ा करना हो, यानी ए को इस तरह कैपिटल में लिखना हो, एस को कैपिटल लिखना हो, डी को कैपिटल लिखना हो, जैसे कि हम नेम लिखते हैं तो नेम में पहला वर्ड कैपिटल होता है, तो चीज़ों को कैपिटल लिखने के लिए कैपिटल लिखना हो तो फिर भी हम शिफ्ट को प्रेस करेंगे और उस की को प्रेस करेंगे, और वो की प्रेस करने के बाद हमने शिफ्ट को छोड़ देना है, तो वो चीज़ हमारी क्या लिखी जाएगी, कैपिटल लिखी जाएगी। तो ये दूसरा इस्तेमाल हो गया कि हमने अगर इन वर्ड्स में से किसी को कैपिटल लिखना है तो हम इस शिफ्ट को इस्तेमाल करेंगे या इस शिफ्ट को इस्तेमाल करेंगे। तो हम पर डिपेंड करता है कि हम कौन से हाथ से कौन सी की प्रेस करनी है, उसकी बेस पर हम इस शिफ्ट को और इस शिफ्ट को प्रेस करेंगे और हम इन वर्ड्स को लिखेंगे। तो ये इसका दूसरा इस्तेमाल हो गया। अब साथ ही मैं आपको एक तीसरी चीज़ बताता चलूँ कि कभी कभार हमें ये होता है हम तमाम वर्ड्स को कैपिटल में लिखना चाहते हैं, यानी हम ये नहीं चाहते कि पहले लास्ट हमारा कैपिटल हो, वो हम शिफ्ट दबाकर वो हम शिफ्ट को प्रेस करके लिख लेंगे और बाकी कैपिटल हो, ये हम नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि हमारा पूरा वर्ड जो हो वो कैपिटल फॉर्म में लिखा जाए। तो उसके लिए बेहतर है कि हम शिफ्ट को प्रेस किए रखें और हम हर लफ्ज़ को लिखें। बेहतर ये होता है कि हम कैप्स लॉक, ये जो बटन है इसको एक मरतबा प्रेस कर देंगे। अब ये प्रेस हो गया। अब हम जितने भी वर्ड्स लिखेंगे वो कैपिटल फॉर्म में लिखे जाएंगे। यानी हमने क्या करना है, कैप्स को प्रेस करना है, जब तक ये प्रेस रहेगा हम जो भी चीज़ लिखेंगे वो कैपिटल फॉर्म में लिखी जाएगी। जब हमने ख़त्म करना होगा, अब हम छोटे वर्ड्स में लिख जाते हैं तो फिर दोबारा कैप्स लॉक को प्रेस करना है। अब हमारा काम ख़त्म। अब हम जो भी चीज़ लिखेंगे तो वो हमारी समाल फॉर्म में लिखी जाएगी। आपको इस लेक्चर में 3 चीज़ें बताइए जो मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। मैंने आपको बताया है ऐसी कीज़ जिन पर 2-2 साइन लिखी हुई है, इन 2 साइन में से अपने ऊपर वाले साइन लिखना हुआ तो हम शिफ्ट को इस्तेमाल करते हैं। एक शिफ्ट का ये इस्तेमाल हो गया। और मैंने आपको ये भी बताया है कि आपने कौन सा शिफ्ट किस वक्त प्रेस करना है। अगर आप इस हाथ से लिख रहे हैं तो आपने इस छोटी उंगली से इस शिफ्ट को प्रेस करना है। अगर आप इस हाथ से लिख रहे हैं तो आप इस हाथ की छोटी उंगली से इस शिफ्ट को प्रेस करना है। तो ये तो क्या हो गया, ये हमारा शिफ्ट का एक इस्तेमाल हो गया। इसके साथ मैंने आपको दूसरा इस्तेमाल ये बताया है कि हमने कभी कभार कोई वर्ड्स कैपिटल लिखना होता है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम शिफ्ट को प्रेस करते हैं, प्रेस किए रखना है, उसके साथ ही वो वर्ड को प्रेस करना है। तो अब ये वर्ड्स क्या होगा, ये कैपिटल लिखा जाएगा। ये शिफ्ट के 2 इस्तेमाल मैंने आपको बताए हैं। इसके साथ मैंने आपको कैप्स लॉक के बारे में बताया है कि कभी कभार हम ये चाहते हैं कि जो चीज़ें हम लिख रहे हैं वो तमाम कैपिटल फॉर्म में लिखी जाए, तो उसके लिए हम कैप्स को प्रेस कर देते हैं। अब जो चीज़ भी हम लिखेंगे वो कैपिटल फॉर्म में लिखी जाएंगी। और अगर हमने फिर से समाल लिखना होगा तो हम कैप्स को फिर प्रेस करेंगे। अब ये ख़त्म हो गया। अब फिर तमाम वर्ड्स समाल फॉर्म में लिखे जाएंगे। जो हमारे एक लास्ट कीज़ बच जाती है तो उसके बारे में भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। वो है ये टैब्स के बटन, ये टैब्स, ये हम उस वक्त इस्तेमाल करते हैं स्पेस बार जब हम प्रेस करते हैं ना, स्पेस बार, तो ये 2 वर्ड्स के दरमियान बहुत कम फासला देता है, डिस्टेंस देता है। लेकिन अगर हमें थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस चाहिए तो फिर हम इस टैब के बटन को प्रेस करते हैं, टैब्स। तो अब इससे क्या होता है कि इससे 2 वर्ड्स के दरमियान ज़्यादा फासला हो जाता है। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे जल्दी मुलाकात होती है। आज के लिए इतना ही, शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।